अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं तौसीफ खान वेलकम करता हूं आपको बजीज जोन में। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है, एक दफ़ा फिर भी मैं इससे टॉपिक पे वीडियो बना चुका हूं, मगर फिर मैंने अभी कॉर्न डाला था तो मैंने बोला आपको फिर एक दफ़ा एक नई वीडियो थोड़ी और मालूमात के साथ बनाऊं। तो ये देखें दोस्तों, मैंने भुट्टा इनको डाला है छोटा छोटा टुकड़े करके। ये पट्टे हैं, इनका साइज़ देख लें। भुट्टा खाने के बाद इनका साइज़ कैसा हो गया है। अभी इस टाइम पे दोपहर के 3:30 बज रहे हैं। शाम में आप भुट्टा डालें इनको, और जो है पट्ठों का साइज़ इम्प्रूव करने के लिए देख रहे हैं आप साइज़ है, ये पट्टे हैं ये सारे। और ये है इस टाइम पे 50-50 दिन के पट्टे। इनका साइज़ देख लें आप। आम अभी बड़े भी नहीं हुए हैं, ये जब बड़े होंगे तो इनका साइज़ जब देखिएगा। तो कॉर्न बहुत ज़बरदस्त है इनके लिए कॉर्न। अब ये देख रहे हैं आप, जैसा कि ये देखें ये भी कॉर्न खा रहे हैं, काकोटेल भी, सबको कॉर्न डालते हैं आप। और ये जैसा कि आप देख रहे हैं, ये ब्रीडर पेयर भी कॉर्न खा रहे हैं बच्चों को भराई के लिए। ये ब्रीडर पेयर और इसमें जो बच्चे हैं, माँ बाप हैं, सब कॉर्न खा रहे हैं। भुट्टा खाने में सब की आप भराई कराएंगे जाके। ये देखें ये भी खा रहे हैं कॉर्न। और जो हमने नीचे सारे ब्रीडर पेयर हैं, ये सब खा के आप बच्चों की भराई करा रहे हैं जाके। बहुत तेज़ी में ये खा लेंगे, रात तक 2.5-3 घंटे तक ये पड़ा रहेगा, शाम तक ये खाते रहेंगे। जब भी मैंने 3:30 बजे डाले, आप 3-3:30 बजे डालें ताकि ये खा के खिलाते रहें। जैसा कि आप देख रहे हैं ये भी खा रहा है अपने बच्चों को खिलाने के लिए। और ये देखें ये है कुछ और तोते जो खाने में मसरूफ़ हैं। तो भुट्टा बहुत मजबूत है दोस्तों, इनका साइज़ भी अच्छा करता है। और जो ब्रीडर पेयर हैं वो बच्चों की भराई के लिए बहुत ही ज़बरदस्त है भुट्टा। बस शाम में एक भुट्टा डाल दें आप, अगर एक पेयर है तो आधा भुट्टा डाल दें उसको, बस फिर तो बच्चे बेहतरीन पलेंगे आपके। और खाली फीड मिक्स से भराई तो कराएगा वो, मगर इतने अच्छे साइज़ और इतनी अच्छी डेवलपमेंट नहीं आएगी। देख रहे हैं आप ये। और मैंने ये फिंचिस को भी डाला था, फिंचिस ने तो खा लिया है सारा तकरीबन। ये देखें फिंचिस है मेरे पास, ये फिंचिस भी खा रही हैं, कुछ खा रही हैं, कुछ ने खा लिया है। मैंने डाला था ज़मीन पे इनको, तो फ्लोर पे इसके। और राइस तो मैं डालता ही हूँ जैसा कि आप जानते हैं, मगर भुट्टा मैंने इनको पीस के डाल दिया था तो वो फ़ौरन ही खा गई सारा। दाने निकाल के उसको पीस दिया था, उसको वो डाला था उनको, तो ये सारा खा गई हैं। ये देखें आप, ये कॉकटेल भी पेयर है मेरे पास, ये रहा ये भी खा चुका है भुट्टा और खा के अब बैठ गया है। सर्दियों का सीज़न है तो सर्दियों में बहुत ही मुफीद है भुट्टा, आता भी सर्दियों में है। और जो है इनको मजबूत करता है, आपका परिंदा जो है अच्छा खासा ताकतवर हो जाता है भुट्टा खा के। फीड में इसके अलावा भुट्टा भी दें। तो मेरा आज का बस वीडियो का टॉपिक यही था कि भुट्टा इस्तेमाल कराएं ज़्यादा से ज़्यादा। अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। फ़यामान अल्लाह।